वैसे मेरे इसीफन भाई ये एक ट्री है, दरख्त है पूरा। तो इस दरख्त के साथ मुझे इसमें एक ऑरेंज कलर का ये जो दरख्त में से ग्लू निकलती है, गूंद जिसे हम कहते हैं, ये वो है। और ये नहायत ही खूबसूरत नज़र आई थी। तो मैंने कहा मैं ज़रूर इसको जो है कैप्चर करके आप तक पहुँचाऊँ, आपको भी दिखाऊँ, ताकि नहायत ही खूबसूरत और इतना खूबसूरत ऑरेंज कलर है ये कि शायद मैंने ना देखा, हमने नहीं देखा हो। लेकिन अब कैमरे की आंख से तो जो देख सकें, लेकिन कुदरती तौर पे जब मैं इसे देखता हूँ तो ये नहायत ही खूबसूरत और अच्छा व्यू है। ये पूरा एक बड़ा दरख्त है, अगर मैं ऊपर तक आप देखें तो यूँ देखें तो ये एक ट्री है। और आजकल क्योंकि इससे पत्ते नहीं हैं अभी इसके बाद, और कॉम्प्लेन निकली हुई हैं इस पे, और ये जो इसके बाद एक ऐसे पत्ते निकलेंगे तो ये है। तो ये देखें कि ये हमारे कॉन्वेंट के साथ ही है, मतलब कॉन्वेंट के बिल्कुल साथ ये ट्री है, जो मुझे बहुत अच्छा सा मालूम हुआ। और ये मैं से बहुत करीब से देखें तो मैं इसको देख सकते हैं यहाँ से। अगर मैं इसको नीचे लाऊँ तो ये अंदर से ये ट्री है जो इस ट्री से काटता कर थोड़ा सा, तो इस तरह से ये अंदर अंदर से देख सकें तो मैं देख सकते इस तरह से। तो ये दहा बहुत ही अच्छा, और इसके ऊपर वैसे भी थोड़ा सा वो ब्लू नर, लेकिन ये एक अलग तरह का एक ऑरेंज कलर जो है ये निकला हुआ है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने कहा ज़रूर हम इसे जो है आप सब तक पहुँचा सकते हैं।